Hello everyone, a very warm welcome to Evergreen Mommy channel. Which food should be given to our kids during cold and cough? मोस्टली बेबी क्या होते हैं कि इस टाइम पे वो खाना खाना बिल्कुल ही नहीं पसंद करते। उनकी जो एपिटाइट होती है, जो उनकी भूख होती है, वो बिल्कुल ना के बराबर हो जाती है। मीन्स बच्चे कुछ भी लेना नहीं चाहते हैं, क्यों? रनिंग नोज होती रहती हैं और किसी किसी बच्चे में उनके चेस्ट पे कफ जम जाती है। तो इस कारण से बच्चे को अंदर से इच्छा नहीं होती है कि वो खाने को वो खाएं। बट एज अ मॉम हमें उन्हें थोड़ी थोड़ी डाइट उन्हें देते रहनी चाहिए। अगर वो 1 बाउल अगर वो खाना अगर डेली वे में खाते हैं तो उस टाइम अगर वो 1/4 भी खा लेते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात है। बट ऐसा होता नहीं है, वो भी खाना खाने में वो इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कौन कौन से आप लाइट फूड अपने बेबी को आप दे सकते हो। एंड एज अ मॉम मैं खुद अपनी डॉटर पे इम्प्लीमेंट करती हूँ, क्योंकि जब उसे कफ हो जाती है या उसे फीवर हो जाती है तो मेरी डॉटर हितिका को उस टाइम वॉमिटिंग स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि कुछ चीज़ें वो लेना बिल्कुल पसंद ही नहीं करती है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं कौन कौन से उसे लाइट सी चीज़ें मैं देती हूँ कि एटलीस्ट वो कुछ भी खाए। एंड वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग मॉम, कि मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि जो बच्चे इस टाइम पे खाना खाना बिल्कुल ही अवॉइड कर देते हैं, उनकी एपिटाइट बिल्कुल ज़ीरो हो जाती है, तो ये मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि उनके डाइट में कुछ ना कुछ आप उन्हें ज़रूर देते रहें, नहीं तो वो बच्चे अंदर से वीक होते चले जाते हैं। इस टाइम पे काफ़ी मॉम्स की शिकायत ये रहती है कि ड्यूरिंग कफ एंड कोल्ड मीन्स मेरी बेबी की वेट लॉस हुई है। तो ये बहुत ही कॉमन होता है। क्यों? क्योंकि अप्रॉक्स 1 वीक्स 2 वीक्स लग जाते हैं कफिंग ठीक होने में। किसी किसी बच्चे को 3 to 4 डेज में अगर आप अच्छे से प्रिकॉशन लेते हो तो वो काफ़ी रिलीफ मिल जाती है। कभी कभी कुछ चीज़ों को हम इग्नोर कर जाते हैं, जिसकी वजह से वो टाइम ड्यूरेशन थोड़ी लॉन्ग हो जाती है, जिस कारण से बच्चे कुछ खाते नहीं हैं और वो डे बाय डे वो वीक अंदर से होते चले जाते हैं। एंड दिस इज़ अ मेन रीज़न कि उनकी वेट लॉस होती है। सो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो, फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को अगर आप देख रहे हो तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब। सो लेट गेट स्टार्टेड।